बाबू जी तो धर्म के लोग आम आदमियों को अपने भक्तों को अपने अनुयायियों को जैसे मुर्गी खाना होता है बस जब तक उन्होंने उनको पालना है बड़ा करना है और जब उनकी ज़रूरत पड़ती है तो वो उनको यूज़ कर लेते हैं वो, ऐसा ना जी ये जो लोग हैं दरअसल हम जिन्हें धर्म कहते हैं वो धर्म तो नहीं वो धड़े हैं जी ग्रुप हैं अपने अपने ग्रुप भी ग्रुप जब है न, तो उनमें झगड़े भी होते ही हैं विचारधारा hmm. तो जब क्योंकि झगड़ा शुरू होता है विचारधारा डिफरेंस से जी विचारधारा में जब अंतर होता है विरोधाभास होता है जी तो पहले तो विरोध विचारधारा दिमाग में या मन में होता है फिर जुबान पे आ जाता है जी अगर जुबान पे विरोध आ जाए तो हाथापाई पे आ जाता है hmm. हाथा पे भी आ जाए तो फिर उसमें डंडा आ जाता है बलिदान चाहिए जाती है तलवार आ जाती है तीर आ गया अब कहाँ से कहाँ अब बम आ गए यानी वार जो है लड़ाई जो है वो अक्कर वार विचार बड़ी विचार बड़ी विचार कर जो भी बड़ी बड़ी जंग हुई है छोटी या बड़ी जी वो विचारधारक डिफरेंस डिफरेंस से हुई जी धर्म जो है जो हर किस्म की विचारधारा को अपने अंदर जगा दे जी। समझा के अपने अंदर समेट ले विचारधाराओं में जो डिफरेंसेस है उन्हें समाप्त कर दे वो धर वो धर सबके लिए वो आदर रखे समझा के अपने घर माफ करने का जो समझ आए उसे माफ परमेश्वर भी माफी करता है हम परमेश्वर को ऐसे भी लोग हैं जो खुदा को मानते ही नहीं परमात्मा को मानते ही नहीं लेकिन उनके भी ईमानदार होते हैं वो उनको भी देता है वो तो उन पर गुस्सा तो करता नहीं उसके औलाद है अगर कोई बेटा बाप को बाप नहीं मानता तो बाप उसको मूर्ख तो समझ लेता है कि मूर्ख है चलो छोड़ो लेकिन उसको गुस्सा नुकसान नहीं, नहीं करता उसका अगर कोई बताए ये तेरा तुम्हारा लड़का कहता है ये मेरा बाप है नहीं और छोड़ो इस बात को पागल है वो माफ़ कर देता है ये कह के माफ़ करने की जो शक्ति है जितने परमेश्वर में है सत्य धर्म में है किसी पे किसी पे नहीं है वो सबको माफ़ करता है वो दयालु है इसीलिए कहा वो कृपालु है कभी गुस्सा करता ही नहीं ਉਹ ਸਭ ਕੋ ਦੇਤਾ ਜਾਨ ਕੋ ਦੇਤਾ ਅਜਾਨ ਕੋ ਦੇਤਾ ਜੋ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦਾ ਉਸੇ ਉਸੇ ਵੀ ਦੇ ਰਿਹਾ ਜੋ ਉਸੇ ਜਾਣ ਲਿਆ ਮੰਨ ਲਿਆ ਉਸੇ ਵੀ ਦੇ ਰਿਹਾ ਹੂੰ ਜ਼ਮੀਨ ਕੋ ਦੇਤਾ ਜ਼ਮਾਨ ਕੋ ਦਾ ਜ਼ਮੀਨ ਕੋ ਵੀ ਦੇ ਰਿਹਾ ਹੈ ਸ਼ਕਤੀ ਕੇ ਉਤਪੰਨ ਕਰਨੇ ਕੀ ਉਤਪਤ ਸ਼ਕਤੀ ਜ਼ਮੀਨ ਕੀ ਕਹਾਂ ਸੇ ਆਈ ਕੁਝ ਪਾਣੀ ਦੇ ਰਿਹਾ ਹੈ ਜਮੀਨ ਕੋ ਉੱਪਰ ਸੇ ਬਰਸਾ ਕਰਕੇ ਹੂੰ ਜੋ ਬਰਸਾ ਪਾਣੀ ਨਾ ਦੇ ਜ਼ਮੀਨ ਕਿਆ ਦੇਗੀ ਹਮੈ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੈ जमीन को दे तो जमान को दया है काहे को डोलत है तुम रि तुम काहे को डोल रहे हो काहे को डोलत है हे प्राणी तू काहे को डोल रहे तुम रि सुंदर श्री पदमापति ला है तेरी सुध वो लेने वाला है तू डर क्यों रहा डोल क्यों रहा hmm. तो ये बातें थी इनको हमने माना नहीं प्रचारा ही नहीं hmm. अगर हम प्रचारते hmm. तो आदमी का भरोसा करना बंद कर देते हो आदमी पे भरोसा नहीं करते आदमी को खुदा नहीं मानते आदमी के हाथ में कुछ पावर है वो नहीं मानते लोग क्योंकि ये पंक्ति आदमी में कोई शक्ति नहीं मानती तो इस चीज़ों का प्रचार नहीं किया गया जो उनको गुरु बनने में बाधा आती है उनको एक भीड़ चाहिए थी ना उनको नुकसान था वो नहीं बन सकते उनकी दुकानदारी फेल होती है वो प्रचार नहीं गया वो हम प्रचार करेंगे उन बातों का जो उन्होंने छोड़ रखी हैं क्यों छोड़ रखी हैं क्या नुकसान था उनका उन्होंने इसके बदले में ये प्रचार किया झूठा क्यों किया ये समझाने की जरूरत है पब्लिक को यह धर्म का प्रचार ही है भड़काने वाली बात नहीं समझाने वाली बात है पापी धर्म के नाम पे जैसे भड़काना ये है कि तुमने तुम्हारा इन्हें नुकसान किया ये क्या तुम ये कर दो हाँ। वो कर दो ये भटकाने बहुत करते हैं हम हो है। को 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 है। उनको होश में लाना है जोश पैदा नहीं होने देना जोश में तो होश गुम हो जाता है बल्कि जोश तो उनके अंदर है अभी गुस्सा उनके अंदर है अभी भी जोश को ख़त्म करना है होश में लाना है उनको कि हमारा बैर विरोध ही हमारे हमारे दुखों का कारण है हमारी मुसीबतों का कारण है इस बर बैर विरोध को हमने मिटाना है गुरुमुख बैर विरोध मिटाबै गुरुमुख की निशानी क्या है कि अपने अंदर से तो बैर विरोध उसने मिटा लिया अब दुनिया का मिटा रहा है मिटाने जा रहा है ये गुरु नानक कह रहे हैं सिद्धों को कि हम तो धर्म के नाम पे जो बैर विरोध पैदा कर रहे हैं लोग वो धर्म कैसा है जो बैर विरोध पैदा करे ये बातें हमने कहनी है उससे या तो बैर विरोध पैदा करना बंद कर देंगे प्रचार हमारे वाला प्रचार होता रहेगा अपने आप वो प्रचार समाप्त हो जाएगा पर बापू जी लगता नहीं कि ये मुश्किल है क्योंकि लगभग हजारों तरह के मुश्किल है यार मुझे किसने आके कहा एक कमरे में बैठ के मैं ये बातें कर गया चार हजार घंटे मुझे तो किसी ने चल नहीं किया तुम क्यों कर रहे हो कहा था पहले पहले जी मुझे चार फोन आए थे वहां से नागपुर से अच्छा आर एस एस की यह क्या कर रहे हो मैंने कबीर वाणी की व्याख्या कर रहा हूँ Hmm. क्यों कर रहे हो hmm. मैंने कहा मेरा हक है मैं कर रहा हूँ hmm. हमारे गुरु थे हमारा धर्म है उसका प्रचार करना हमारी जिम्मेदारी है मैं झंडा बरदार हूं उसका. Hmm. इससे तो ये होगा वो होगा मैं hmm. क्यों होगा hmm. Hmm. कौन सी बुरी बात है इसमें कही मैंने hmm. तुम तो मैं ऐसे कहते हो मैंने कहा कबीर ऐसे कहता मैं बता रहा हूँ मैं नहीं ऐसे कहता hmm. हाँ अगर मैं कुबीर की वाणी की गलत व्याख्या कर रहा हूँ तो पकड़ो तो बताओ हम बैठ के उसमें सुधार कर ले तुम कहो ये बात ना कहें ये भूल जाओ इसके लिए हम मुसलमानों से टकराएं तुम तो कुछ भी नहीं हो तुम्हारे वस्ता नहीं टकराना क्यों कुबीर महान संत हैं माने हुए सबके चार फोन आए मैंने एक ही बात कही तुम कैसे कहते हो मेरी है विचारधारा कबीर की है अगर तुम चाहते हो खुल के तो फिर चलो मैदान में आ जाओ हम फैसला कर रहे हैं तुम तो हम हमें रोको हम नहीं रोकते ये भी इंटरनेट पे पड़ा है आप तो जी धर्म के नाम तो हो उन्होंने ये तो खुल के आ गया अगर हमने अटैक किया तो दुनिया में खलबली मच जाएगी जानेंगे लोग क्या हुआ है कैसा हुआ हल चलोगे फिर वो चुप्पी होगी सबसे पहले उन्होंने सुनना शुरू किया मुझे वो hmm. सब जानते हैं फिर उन्होंने कहा कि ये ज्यादा तो अतवाद जो सिखों में है hmm. उनके खिलाफ बोल रहे हैं hmm. उन्हें हिंदू बता रहे हैं hmm. साबित कर रहे हैं तुम्हें नुकसान क्या है hmm. तुम्हें क्या नुकसान है अगर तुम धर्म के खिलाफ हो असली के hmm. तो हम तुम्हारा hmm. साथ नहीं देते अडवाणी hmm. वगैरह जो लीडर थे उन्होंने जवाब दिया तुम साथ नहीं रहते हो और कब वो भी से कह दुनिया मानती है, hmm. है कबीर को हम hmm. कबीर के मुखल जल्दी जब खत्म हो जाएगी तुम्हारी बहुत जल्दी तो वो चुप रहगा मैं से बनेगा क्या अगर इसका विरोध करोगे खाली hmm. हो जल्दी खत्म हो जाओगे चुप रहोगे तो 10 20 साल काट लोगे 20 साल हो गए उन्हें अब बापू जी दुनिया में हजारों धर्म हैं। हर धर्म कहता है कि मैं मुक्ति दूंगा मैं तुम्हें शांत करूंगा मैं तुम्हें कहीं तक पहुंचाऊंगा। लेकिन वो पॉसिबल नहीं हो पा रहा ये वो जो कहते हैं कमरे में अपने बंद होके कहते हैं मैदान में आके कोई नहीं कहता कोई मुझे पब्लिकली बोलता था मैं मुक्ति दूंगा आके बोले मैं कहूँगा मुझे मुक्ति चाहिए मैंने लेनी दो वो अपने कमरे में कहते हैं अपनी संगत में ये है वो है बस तो मुक्ति का मार्ग सच धर्म ही है, है? आपके हिसाब से मुक्ति का जो मार्ग है वो सच धर्म ही है नहीं नहीं ईमानदारी सच ईमानदारी ही हुँ? मुक्ति है यार बेईमानी भे से मुक्ति ही मुक्ति है हा? वकारों से मुक्ति ही मुक्ति है हा? जाड़ है जो बेईमानी के जाल में हम फंस रहे हैं जी बकारों के जाल में फंस रहे हैं इसको काट के बाहर निकल गए तो, हो तो इसके लिए हमें अपना धर्म छोड़ने की जरूरत जो की है ना, उससे ये बेईमानी का जाल कट जाता है मतलब किसी को भी अपना धर्म छोड़ने की जरूरत नहीं है बस वो ईमानदार हो जाए मन से और ईमानदार होने के लिए तुम्हें किसी गुरु की जरूरत जरूरत नहीं पड़ती है बस आगे का जो उससे पाठ है ना फिर धर्म की जरूरत पड़ती है जो ईमानदार बढ़ के जाएगा वो धर्म सुनने के काबल है ईमानदारी से सुना हुआ धर्म ही आगे तुम्हारे अंदर जन्म लेगा उसे ही फल लगेगा मतलब भीड़ की जरूरत नहीं है अब नॉन भीड़ का उसमें क्या बताएगा ਬੀੜ ਦਾ ਸੰਗ ਕੰਮਤੋ ਉਹ ਤਾਂ ਬਿਰਲੇ ਹੈ ਬੀੜ ਤਾਂ ਕਦੇ ਹੋਈ ਨਹੀਂ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਮੈਂ ਗੁਰੂ ਤੇ ਬੀੜ ਤੋਂ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸਾਹਿਬ ਕਾਹਨ ਥੀ ਹੂੰ ਕਾਹ ਹੋਇਆ ਬੀੜ ਤੋਂ ਨਿਕ ਖਲਾਫ ਸੀ ਜੇ ਕੋਈ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਜਨੇ ਜਾਰਨ ਤਰਫੇ ਘੇਰ ਰੱਖਾਤਾ ਉਹ ਭੀੜ ਥੀ ਹੂੰ ਉਹ ਤਾਂ ਖਲਾਫ ਥੀ ਪਬਲਿਕ ਥੀ ਗਾਉਂ ਵਾਲੀ ਸਭ ਅਣ ਦੂਰ ਨੜੇ ਕੀ ਉਹ ਭੀੜ ਥੀ ਖਲਾਫ ਥੀ सरकार से डरती थी भीड़ तो अभी ख़िलाफ़ है सरकार के साथ होती है संतों के साथ होती है <laughs> भीड़ स्वार्थी है स्वार्थी स्वार्थी के साथ रहेगा जहाँ स्वार्थ ईमान बेईमान के साथ रहेगा झूठा झूठे के साथ रहेगा ईमानदार ईमानदार के साथ रहेगा ईमानदार हैं कितने काज ऐसे ही होते हैं न बल्कि अब तो कुछ ज़्यादा हैं पहले इससे भी कम थे ईमानदारी के तरफ जा रहे हैं हम ऐसी बात नहीं है